दोस्तों, कुछ लोगों का डाउट था कि सर हमने पोस्ट प्रेफ़रेंस आरआरबी एनटीपीसी के फॉर्म में रॉन्ग भर दिया है, तो क्या हमें इसको चेंज करने का ऑप्शन मिलेगा? तो मैं आपको बता दूँ कि जो एनटीपीसी 2015 का प्रोसेस था, उसमें ये ऑप्शन मिला था सीबीटी 2 एग्ज़ाम के बाद में। वो इसलिए क्योंकि स्टेशन मास्टर्स का जो ग्रेड पे था, वो 2800 से 4200 ग्रेड पे हो गया था। लेकिन इस बार ऐसा कोई ग्रेड पे तो चेंज हो नहीं रहा है, तो हो सकता है ऑप्शन आपको मिले या नहीं मिले, ये टोटल डिपेंड करता है आरआरबीज़ पर। वैसे वैकेंसीज़ काफ़ी लेट हो गई हैं, तो हो सकता है वो ऑप्शन दे दें आपको और हो सकता है नहीं भी दें। आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।